लकड़ी में बिना इस शक के नहीं बैठ सकती कि कौन सामने से आके मुझे मार के चला जाएगा, कोई उसके पीछे भागेगा कि नहीं भागेगा। मैं पेन निकालूं कि मैं पेपर्स में निकालूं कि मैं बंदूक निकालूं कि मैं चाकू निकालूं, पहले अपनी टेबल पे रखूं। दिस इज द बेसिक वी वॉन्ट, जहाँ हम काम करें कम से कम वहाँ तो हमारी सेफ्टी हो। हमें एज अ डॉक्टर के अलावा एज अ लड़की भी मुझे बाहर जाने में अभी डर लग रहा है, खौफ है, क्योंकि कोई लड़की अपने वर्क प्लेस में सेफ महसूस करना चाहती है। गीत बज रहे हैं स्वतंत्रता के, मेरे लिए वो बस एक शोर है, मैं उससे रिलेट नहीं कर पा रही हूँ। ये कैसी स्वतंत्रता है? नमस्कार, आप देख रहे हैं महाखबर, मैं सुधाकर सिंह। पूरे देश में डॉक्टर्स जो हैं वो धरने पर हैं लगातार। वो अपने जो उनके एक डॉक्टर के साथ जो करना कलकत्ता में बलात्कार हुआ, उसके बाद पूरे देश के डॉक्टर सड़कों पर हैं और लगातार इस बात की मांग कर रहे हैं कि जस्टिस मिलना चाहिए जिसके साथ ब्रूटली बहुत बेदर्दनाक तरीके से जो बलात्कार हुआ है उसका इंसाफ मिलना चाहिए। आप कहां से आए हैं? मैं कर्नाटका से हूं। क्या कहना चाहते हैं? वी डॉक्टर्स, वी आर पीस लविंग पीपल, सो इवन राइट नाउ एज यू कैन सी सो मेनी ऑफ अस आर हियर बट यू आर पीसफुली प्रोटेस्टिंग। वी आर नॉट आस्किंग फॉर एनीथिंग एक्स्ट्रावेगेंट, ऑल वी आर आस्किंग फॉर इज बेसिक सेफ्टी, बेसिक प्रोटेक्शन एट वर्कप्लेस। एनी पर्सन हु गोज इनटू अ पुलिस स्टेशन, he does not say anything against the police. His thing is, if he says anything against the police, police is going to put him behind bars. But that does not happen in the hospital. In a hospital, they come in demanding for, I understand, they are in a crisis situation where their patient is dying. But that does not give you the right to attack the doctor, harass the doctor. That is something very basic. You cannot work in fear. So whatever work that we do requires a lot of skill that we have developed over the years. So that's not something that you can take for granted and you can expect any patient to be brought back to life. So that is not how it works. We do whatever is possible. We do the best for the patient. We also want our patients to live. It's not something that we don't care about the patient. When we put in so much effort, if we're not asking for much, right? So previously it was thought that doctors are gods. We are not wanting any of that. Treat us as humans, that's enough. We will do our job. We'll do everything in our capacity to save the person's life. But in return, do not harass us. Do not attack us. So what's happened in Kolkata, that is, no woman should undergo all of that. Like, forget a doctor. No woman, no human should be dealt with all of that. So what we are asking for, I mean, if you can question yourself, it's something very basic. So if that also, if you cannot offer to us, then there is no point in doing all of this. So that's why all these doctors leave India and go. I have a lot of friends in US who tell me that, yeah, why are you still there? Because there is no point, there is no return that you're getting from this. We do this so that we can serve our motherland here, thinking that, oh yeah, so my people are here, so they will be happy, I've learned so much, I'll serve them. But I don't see the point of staying here anymore. It's what's, really your, what's your name? My name is Atish. Akash. Atish. Atish. ये आतिश थे जो साफ कह रहे थे कि हमारा जो प्रोफेशन है, हमारा प्रोफेशन शांतिप्रिय लोग हम हैं, बावजूद इसके हमारे साथ हरास किया जा रहा है। जो कलकत्ता में हुआ है वो दुर्भाग्यपूर्ण है। हम और भी दूसरे डॉक्टर से बात करते हैं। आपको लगता है, यू अंडरस्टैंड हिंदी और नॉट, समझ में आता है, आपको लगता है कि सरकारें नहीं सुन रही हैं? कलकत्ता में प्रदर्शन हो रहा है, वो दिल्ली तक आ गए, आप कर्नाटका से दिल्ली तक आ गए, लगता है सरकार सुनेगी? That is something that we can only hope for. Government, we always know that they promise one thing but it doesn't really happen. Even Central Protection Act, it came into existence in 2018-2019 but it wasn't implemented. So from the last 5 to 6 years, it's been there on paper without implementation. So this time, we're not going to wait any longer. Something that's been on paper, we want it implemented right away. If we go back home now, it won't be implemented. We know for a fact how the government works. They just work when there is election coming up, and that time they give all these false promises. Doctors form a minority of their vote bank, so they will not care about us. So that is not done. Once all the doctors leave the country, that's when you'll understand that doctors are necessary. ये साफ कह रहे थे कि डॉक्टर जब इस देश को छोड़ देंगे, इनके साथ के कई लोग हैं जो यूएसए में रहते हैं, यूएसए में पढ़ रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, डॉक्टरी पेशा है, वो कहते हैं कि तुम इंडिया में क्या कर रहे हो, विदेश चले आओ, यहाँ ज़्यादा अच्छा करियर है। लेकिन इन्होंने अपने देश को चुना। हम और भी लोगों से बात करते हैं। आप डॉक्टर हैं? जी जी। क्या कहना चाहते हैं, जो एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना इस देश में हुई है, आप तमाम डॉक्टर सड़कों पर हैं, क्या कहना चाहते हैं? थिंग इज बेसिकली वट वी डिमांड इज अ बेसिक थिंग। वी डिमांड दैट वी शुड हैव अ सेंस ऑफ सिक्योरिटी वैन वी आर वर्किंग। एनी ह्यूमन बींग वर्किंग इन एनी एटमोसफेयर, ही डजेंट हैव सेंस ऑफ सिक्योरिटी, हाउ कैन ही वर्क, हाउ कैन ही डिलीवर?
So we are asking for some basic things. What happened at RG College is it is inhumane to consider even for any woman. A female doctor who was working for 36 hours could not get a room to sleep. She had to go in a seminar room, and by this brutal murder and everything was done, it is very inhuman. So what we are demanding, we should have at least a security. We are serving you. These are our own people. We want to serve them. But we should not have in this mind that this particular person is coming and he is going to attack me if something, you know, we receive patients who are sometimes very sick and anything can happen with the patient, but that does not mean the patient will come and will start fighting with us. Thank you. ये एक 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 ये देखिए, इन्होंने लिखा है कि next who me, इस तरह की तख्तियों के साथ यहाँ डॉक्टर प्रदर्शन कर रहे हैं. आप प्रदर्शन कर रही हैं, स्टेटोस्कोप लेके आप आई हैं, आपको इलाज करना चाहिए था, लेकिन आप सड़कों पर हैं. क्या लगता है, सरकार मानेगी सुनेगी? मुझे नहीं पता सरकार मानेगी सुनेगी. मुझे इसी बात पे शर्म आ रही है कि मुझे सड़क पर उतर के आना पड़ रहा है, मेरे मरीज मेरे वार्ड में मेरा वेट कर रहे हैं, बट मैं कुछ नहीं कर सकती. मैं उनको बोल के आई हूँ कि मैं स्ट्राइक पे हूँ, मैं नहीं आऊँगी. मैं कुछ नहीं कर सकती इसमें. मैं अपनी ओपीडी में बिना इस शक के नहीं बैठ सकती कि कौन सामने से आके मुझे मार के चला जाएगा, कोई उसके पीछे भागेगा कि नहीं भागेगा. मैं पेन निकालूँ कि मैं पेपर्स में निकालूँ कि मैं बंदूक निकालूँ कि मैं चाकू निकालूँ, पहले अपनी टेबल पे रखूँ. मैं कैसे मरीज को देखूँ? आप छोड़ दीजिए, ये भी भूल जाइए कि ये भी हटा दीजिए, ये हटा दीजिए. उसके बाद मुझे लड़की भी मत देखिए, मुझे एक इंडियन सिटीज़न की तरह देखिए. एक इंडियन सिटीज़न के जैसे भी राइट्स नहीं है मेरे? कल मेरे घर के बाहर गीत बज रहे हैं स्वतंत्रता के, मेरे लिए वो बस एक शोर है, मैं उससे रिलेट नहीं कर पा रही हूँ. ये कैसी स्वतंत्रता है? मुझे वो एक मेयर शोर लग रहा है, शोर लग रहा है, वो मेरे लिए एक अनोयंस है कि इसको बंद कराइए. आपके पास मंदिर बनाने का पैसा है, आपके पास झंडे प्रिंट करा के लगाने का पैसा है, बट आप हमारी सुन नहीं सकते. हम यहाँ पर आए हैं तो सबसे पहले हम सपोर्ट के अलावा हमें चेतावनी मिली है, और आप बोलते हैं कि 78 इंडिपेंडेंस डे मनाया है हमने. आई एम सॉरी. आपका पेशा जो है बहुत शांतिप्रिय पेशा रहा है, बावजूद इसके आप लोगों को आज प्रदर्शन करना पड़ रहा है इसी देश में. आपको अपने हक के लिए, एक जिसका बलात्कार हुआ है उसके साथ अभी भी न्याय नहीं हुआ है, इसको कैसे देखती हैं? देखिए, मैं मुझ में गुस्सा है, जितना गुस्सा है उतना ही मैं अंदर से घुटन महसूस करती हूँ. एक लड़की की तरह लिटरली मैं घुटन में, मैं 5 दिन से सो नहीं पाई हूँ. कल जब मैं 14 तारीख को जो रात में वहाँ हुआ, 15 तारीख को जब मैं उठी हूँ, जब मैंने वो वीडियो देखी है, मुझे ऐसा लगा कि मेरे अंदर जितनी भी एक होनी चाहिए सांत्वना होनी चाहिए, काइंडनेस होनी चाहिए कि हम ह्यूमंस हैं, मेरे अंदर वो सब भी मर्डर हो गया. मुझे नहीं पता कि मैं अपने आप को कैसे एक्सप्रेस करूँ, मेरे पास शब्द नहीं है. इससे ज़्यादा मैं शायद बोल भी नहीं सकती हूँ, क्या बोलूँ मुझे नहीं पता. डर लग रहा है अब? डर लग रहा है, लेकिन वो डर अब मुझे चुप नहीं करा सकती. सिंपल सी बात है, वो डर मुझे चुप नहीं करा सकता. बस आप बात करेंगी मैम, बात करेंगी आप? आज आप धरने पर आई हैं, एक बेटी के साथ इसी देश में बलात्कार हुआ है, उसको न्याय नहीं मिल रहा, आप लोगों को सड़कों पर आना पड़ रहा है, कैसे देखती हैं इसे? यही बात है कि जहाँ पर हम काम करते हैं, जो हमारा वर्क प्लेस है, अगर वहाँ भी हमारे को सेफ्टी नहीं मिलेगी, काम करने की फ्रीडम नहीं मिलेगी, तो कोई भी बंदा अपने काम की जगह पे कैसे काम कर सकता है? दिस इज़ द बेसिक वी वॉन्ट. जहाँ हम काम करें कम से कम वहाँ तो हमारी सेफ्टी हो. ऑल ओवर दिल्ली का क्या हाल है ये सबको पता है, विमेन सेफ्टी का, पर क्या अब हम अपने वर्क प्लेस में भी सेफ्टी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते? और डॉक्टर्स की ड्यूटीज़ लेट नाइट होती ही होती हैं, सो इफ़ वी कांट एक्सपेक्ट सेफ्टी एट अवर वर्क प्लेस, दैट इज़ द बेयर मिनिमम दैट वी वॉन्ट फ्रॉम द सोसाइटी. मैम, लगातार पूरे देश में बलात्कार की घटनाएं रुक नहीं रही हैं, इस पे लगाम कैसे लगेगा? क्योंकि सरकारें भी सो रही हैं, कोई बोलने वाला नहीं है. आज बहुत ताकत की बात है कि आप तमाम डॉक्टर सड़कों पर हैं. लगता है कि सरकारें जो सो रही हैं गहरी नींद में जा रही हैं. बिल्कुल, प्रदर्शन इज द ओनली वे इन दिस कंट्री दैट वी कैन शो अवर यूनिटी. अगर हम एक ओख होकर सब लोग प्रदर्शन करेंगे, वो इकलौता तरीका है कि हम इन सोई हुई सरकारों को जगा सकते हैं. शुक्रिया मैम, हम लोग बातचीत करेंगे.
देखो सुनो द्रौपदी शस्त्र उठा लो अब गोविंद ना आएंगे, इस तरह के एक तख्ती के साथ एक प्रोटेस्ट में यहाँ आए हैं डॉक्टर्स। हम बात करते हैं मैम, आपको सड़कों पर आना पड़ा है, डॉक्टर सबसे शांति प्रिय एक फॉर्म मानी जाती है, बावजूद इसको आपको सड़कों पर आना पड़ा, क्या लगता है सरकारें सुनेंगी? सरकार इसलिए सुने, इसलिए हमको सड़कों पे आना पड़ा है क्योंकि इतना दिन हमारा जो भी स्ट्राइक था तो एम्स की आजू बाजू ही था, तब तक उसके बाद भी हमको मिनिस्ट्री से एक अपॉइंटमेंट तक भी नहीं मिला, तो इसलिए अभी सड़कों पे हमको इसलिए आना पड़ा ताकि सरकार तक जोर से हमारा आवाज पहुँचे। बेटी के साथ बहुत निर्मम हत्या की गई है उसकी बलात्कार के बाद, देश में बलात्कार की घटनाएं रुक नहीं रही हैं, अब बेटियों को डर लगता है? बेटियों को हमेशा डर लगेगा, ऐसा नहीं कि कुछ स्वतंत्र इंडिया नहीं बनेगा ताकि बेटियों लड़कियों डर के बिना घर से बाहर जा सकते हैं, कुछ भी हो जाए कुछ भी लो आ जाए फिर भी लड़कियों को हमेशा वो डर लगेगा ही, इसका कोई बंद नहीं होने वाला। हम लोग बातचीत करेंगे, देश 78वां स्वतंत्रता दिवस मना रहा है, उसके खूब चर्चे और खूब पर्चे बांटे जा रहे हैं, उस देश में डर लगता है अब डॉक्टरों को, बेटियों को? हमें एज अ डॉक्टर के अलावा एज अ लड़की भी मुझे बाहर जाने में अभी डर लग रहा है, खौफ है, क्योंकि कोई लड़की अपने वर्क प्लेस में सेफ महसूस करना चाहती है, अगर वो बाहर जा रही है कुछ हो जाए वो भी गलत है, लेकिन अब एटलीस्ट अपने वर्क प्लेस में तो वो सेफ फील करने का हक है उसको, और डॉक्टरों को जब 36 घंटे की ड्यूटी करके जब जाके एक कमरे में रेस्ट करना चाहती है तब भी उसको सेफ्टी नहीं मिल रही है, तो हम इस देश से और क्या मांगे? 78वां इंडिपेंडेंस डे है या कुछ भी हो, कोई भी नेता ने इसके बारे में कहीं नहीं बोला है, जो नेताओं को हम वोट देते हैं इसके लिए तो बिल्कुल नहीं देते, हम अपनी नॉन इमरजेंसी ड्यूटी कंटिन्यू नहीं करेंगे जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होती, हड़ताल पर ही रहेंगे। हाँ हम हड़ताल पर रहेंगे आपके, जब तक हमें लिखित में लिख के नहीं दिया जाता कि हमें सेंट्रल प्रोटेक्शन एक्ट मिलेगा हम हड़ताल नहीं बंद करेंगे। आप किस हॉस्पिटल में हैं मैम? लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज। मेडिकल कॉलेज, तो आप देख रहे हैं तमाम डॉक्टर्स हैं जो धरने पर हैं। मैम देश 78वां गणतंत्र स्वतंत्रता दिवस मना रहा है, उसके खूब चर्चे हो रहे हैं, खूब झंडे लग रहे हैं, हर घर तिरंगे की बात हो रही है, हर घर बेटियों की सुरक्षा की बात कब होगी? यही ये हमारा सवाल है, सरकार से भी हमारा यही सवाल है, कल भी सबके घरों में तिरंगा था, यहाँ भी आप देखिए सिर्फ तिरंगे लहरा रहे, कभी कोई महिला लहराई अपनी आज़ादी के लिए? एक डॉक्टर का उसके अस्पताल में उसकी जगह पे जाके ऐसी हरकत होना शर्मनाक बात है, हमारा देश जहाँ जा रहा है वो आज हम सबको दिख रहा है। अच्छा लगता है आप लोग अब धरने पर हैं, सरकारें इसके पहले किसान भी धरने पर था, खिलाड़ी बेटियां भी धरने पर थी, इस देश में धरने लगातार हो रहे हैं लेकिन सरकार किसी की नहीं सुन रही है, लगता है कि आपकी बात सरकार सुनेगी? शायद अगर हम अस्पताल बंद करेंगे, हमने अभी इमरजेंसी सर्विसेज बिल्कुल बंद नहीं करी है क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे हम डॉक्टर्स हैं, हम नहीं चाहते हमारे मरीजों को कोई भी नुकसान पहुंचे, लेकिन अगर हमारी बात नहीं सुनी जाती है, हमें फिर से शांत कर दिया जाता है, महिलाओं के खिलाफ फिर से कुछ होता है तो हम वो भी बंद करने के लिए आगे बात करेंगे, सुननी चाहिए, बिल्कुल सुननी चाहिए, वरना आप देख लीजिए क्योंकि अगर अभी दबा दी गई आवाज़ तो इसके बाद आज के बाद ये सब होता ही रहेगा, आम बात बन जाएगी, आप कभी कोर्ट में जाके किसी लॉयर को मार सकते हैं, पुलिस स्टेशन में जाके एक पुलिस पे हाथ उठा के दिखाइए, मजाक बना के रखा है, अस्पताल में जाके पहले हाथ उठाते थे और आज ये शर्मनाक हरकत, इसी के लिए आवाज़ उठाने के लिए हम सब एक साथ यहाँ पे आए हैं। शुक्रिया आपका। मैम आप धरने पर हैं जी, पूरा डॉक्टर कौन धरने पर है, एक बेटी के साथ बलात्कार हुआ है जी, सर लगता है अब आपको इस देश में? सर इस देश की बात नहीं है, मुझे अपने खुद के हॉस्पिटल में रात को जाने में डर लगता है, पहले हम हॉस्पिटल में रुका करते थे रात को तो हमारे माँ बाप घर पे चैन से सोते थे कि हमारी बेटी हॉस्पिटल में है, उसकी नाइट ड्यूटी है, वो काम कर रही है, अब वो 10 बार कॉल करके पूछते हैं तुम ठीक हो, कोई वहाँ पे तुम्हारी सुरक्षा के इंतजाम है कि नहीं है, गार्ड है कि नहीं है, हम इतने डरे हुए हैं, और ये सिर्फ डॉक्टर्स की बात नहीं है, ये एक महिला की बात है, एक महिला के साथ बलात्कार हुआ है, पूरे देश को इस पे उठना चाहिए, लेकिन सिर्फ और सिर्फ इस वक्त डॉक्टर्स जागरूक है इसलिए हमें मजबूरन धरने पर बैठना पड़ रहा है, लोगों को बताने के लिए कि ऐसा
गंदा बलात्कार का केस निर्भया हुआ था पहले, और उसके बाद अब हम देख रहे हैं और ऐसे होते जाते हैं, और ये सब होने के बाद भी हम पे सवाल उठाया जाता है। लोग कहते हैं उसने क्या पहना था, वो इतनी रात को यहाँ क्यों गई, वो अंधेरी गली से रात को क्यों जाती है, ये सब कोई आदमी से नहीं पूछता। आदमियों को अंधेरी गलियों में जाने से पहले दो बार नहीं सोचना पड़ता, पर हमें 10 बार सोचना पड़ता है कि क्या हम सुरक्षित रहेंगे। तो ये बहुत बड़ा मुद्दा है जिस पर हर किसी को सोचने की ज़रूरत है कि क्या आपकी बेटी, आपकी माँ, आपकी बहन इस देश में सुरक्षित है, नहीं है इस देश में सुरक्षित। देश 78वां स्वतंत्रता दिवस मना रहा है, उसके खूब प्रचार प्रसार हो रहे हैं, आप इस बात से इत्तफाक रखती हैं? हर घर झंडा का एक चलन चला है जी, तो हर घर बेटी की सुरक्षा की बात क्यों नहीं हो रही है? जी बिल्कुल। क्या आपको लगता है कि देश स्वतंत्र है? मतलब आप ये सोचिए कि अंदाजन लगा लेते हैं 50% जो हमारी जनता है वो महिला है, 50% पुरुष है। तो अगर 50% आपकी जो जनता है वही सुरक्षित नहीं है, वही स्वतंत्र नहीं है, तो आप कैसा स्वतंत्रता दिवस मना रहे हैं? ये कैसा इंडिपेंडेंस डे है जब हमारी सुरक्षा ही गारंटीड नहीं है, डॉक्टर की सुरक्षा हॉस्पिटल में गारंटीड नहीं है, तो हम कैसे इंडिपेंडेंट हैं? आप देख रहे थे महाखबर, हम लोग बातचीत कर रहे थे और डॉक्टर समझने की कोशिश कर रहे थे कि इनके साथ जो एक घटना कलकत्ता में हुई उसे तमाम देश के डॉक्टर, बेटियां डॉक्टर सड़कों पर हैं। आप बने रहे महाखबर के साथ, मैं सुधाकर सिंह, धन्यवाद।